Welcome to Masala Buzz. We bring to you the latest happenings from the world of showbiz. Today's top stories are... Nagesh Kukunu says his new movie is a completely different project. Was Veena Malik pregnant with Prashant Singh's child? Is dancing at New Year parties the only option left for Aarti Chapia? Nagesh Kukunu is known for his offbeat style of movie making and doesn't believe in having strategies or confining himself to one genre. When asked whether it's a choice to be different in every film, he says that he has never stereotyped himself or put himself in a box. Lakshmi is a story of a 14-year-old who fights the system and emerges victorious after being trafficked and forced into prostitution. The film deals with the issue of child trafficking and abuse, which is largely prevalent in rural belts of India. चल मशीनों में तेल डाल, फैक्ट्री खोलना है। लगा ले, आराम से अंदर घुसेगा, दर्द भी कम होगा। Lakshmi is presented by Jayantilal Gada of Pen India and produced by UV News Media and Communication Limited and Kukunur Movies Production. It stars Satish Kaushik, Ram Kapoor, Shefali Shah and Nagesh Kukunur himself. It certainly does sound like something we have heard before, but we are hoping this one is different as he claims to be and has more of a twist to it. Bas bahut na chali. Jab ek raat mein 6 log aayegi na, tawakkal mein ghusa. Veena Malik's husband Asad Bashir Khan Khattak is bound to have sleepless nights. After all, his colorful wife's colorful past just doesn't stop meddling in their brand new marriage. A few days back, we had told you how a certain Prashant Singh had filed a complaint against Veena, alleging that she had threatened his mother and him over the phone. As if this was not enough, she then went on to claim that Prashant was just a staff member who loved taking photographs with her and that he was, in fact, gay. Now Prashant allegedly has retorted back by saying that she was pregnant with his child and thus she wants to conceal that fact by calling him gay. He has cleared the air about the bold actor by saying that she was pregnant with his child in 2012, but they both were not ready for the kid and thus decided to abort the child. Prashant went on to further say that Veena had kept the Karwa Chauth brat for him. He also informed that she cheated on him thrice and every time he forgave her. As if this wasn't enough, Prashant has made tall claims that he could tell intimate information about her, which Asad could confirm. तुम मुझे क्यों देख रहे हो? तुम मेरी दुनिया हो इसलिए. कम से कम मुझसे तो फ्लर्ट मत करो. If the name Aarti Chapria doesn't ring a bell, we don't blame you. The dainty actor was a part of some movies like Daddy Cool, Toss, Tumse Acha Kaun Hai, and nowadays she is seen performing at private parties, weddings and best of them all, New Year bashes. We recently spotted the Awara Pagal Diwana actor putting on her dancing shoes and practicing for a New Year party. We sadly don't have any clue about where the party is or who is hosting it, but the pictures seem to indicate that it's a fairly big event. सोच लिया कि मैं तुम्हारा जन्मदिन भूल सकता हूँ? कहीं ये पापा ने जो बनवाने दी थी वही तो नहीं? इसमें दो रत्ती ज्यादा है मेरी तरफ से. A source tells us that she would be performing to all the latest numbers and Kamli from Dhoom 3 is her favorite. She was also heard saying she was not fully prepared but would definitely give a superb performance at the final event. We think failed actors like her choose the correct path by deciding to torment the bunch of few people who attend such New Year bashes instead of tormenting us by acting in movies. Besides, what better way of earning a few extra bucks, right? अगर तुम्हें हिम्मत है तो एक सोने का मंगलसूत्र बनाकर मेरे गले में डाल दो. एक तोला सोना लगता है वो तो झट से बना दूंगा. बस बस, पापा को कब्जे में करने के लिए कम से कम 10 तोले की कुर्बानी देनी होगी. Hi, this is Arjun Rampal. Hukka!
watching Bollywood Masala, so keep watching. Here today for the home video release here today of Yaria. Welcome and thank you so much, guys. And first off, we'd like to also request Ajay Planet to please join us on stage to officially welcome. Journey for me, a journey which took me almost 4 years to get this film, and to you all, and I'm really thankful that today everybody appreciated the film and it's become such a big hit. And especially because January is a very jinxed month, you know, in the last 14 years no film in Jan has made it to the hit category, and we made it in spite of the cold wave in the north, and youth has really liked it. And I think my cast is famous on its own now, and they don't need any introduction from me, and they would rather speak about themselves on their own. Good evening, everyone. It feels so good. 10th of January, aaj shayad 12th hai. 11th. एक महीना हो गया पूरा हमारी मूवी रिलीज हुई थी अभी एक महीना पहले ही, एंड इट्स सो गुड, इट फील्स सो गुड फ्रॉम इनसाइड कि अभी हमारी मूवी हिट हुई और आज फाइनली डीवीडीज भी बाहर आ रही है. आई थिंक माय पेरेंट्स हैव बीन वेटिंग फॉर दिस मोमेंट कि कब डीवीडीज बाहर आएंगे और हम कब सबसे ज़्यादा डीवीडीज खरीद सकते हैं. सो आई थिंक इट्स एन ऑसम मोमेंट फ्रॉम इनसाइड. आई रियली फील हैप्पी एंड आई एम सो ब्लेस्ड कि मेरे को ये इतना अच्छा मौका मिला इस मूवी के अंदर लक्ष्य का कैरेक्टर प्ले करने में, एंड पीपल आर रियली लाइटेड आल्सो. थैंक यू एवरीवन. मैं ये कहना चाहूँगा कि बचपन से प्लेनेट टाइम पे जब भी डीवीडीज वगैरह रिलीज होती थी तो मैं यहाँ पे बैठ के देखता था जाके कि कैसे स्टार्स लगते हैं और कैसे आगे रिलीज होती है ये चीज़ें और कैसा फील होता है. और अब फाइनली जो मैं इस साइड खड़ा हूँ तो बहुत अच्छा फील आ रहा है, एंड thank you because of Yaria everything is possible, and thank you ma'am for this thing. Thank you so much. Good evening to one and all. It actually feels really splendid to be out here. Yes, we have completed 1 year of Yaria, which is a one month of Yaria or something. See, time is flying. We completed 1 month of Yaria, which is something very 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 important for us, and I'm very grateful that Exactly. And the beauty is that now Yaria is going to come to each and every one of y'all, to your own houses. Yes. So please come and buy the DVD. And yeah, it's awesome. Thank you. Ready, 3, 2, 1. Let's give it a round of applause, ladies and gentlemen. The official reveal of Yaria, the home video. Yeah.
Masalabaz. We bring to you the latest happenings from the world of showbiz. Today's top stories are: Is Varun Dhawan Humpty Sharma ki Dulhan a tribute to Dilwale Dulhaniya le jayenge? Why did Katrina Kaif and Kareena Kapoor Khan choose not to perform at New Year's Eve? Shah Rukh Khan is jealous of Sonu Sood. Varun Dhawan has been shooting extensively for his next Humpty Sharma Ki Dulhan, and the photographs from the set suggest that the movie is going to be a tribute to Dilwale Dulhaniya Le Jayenge. The shooting for the Dharma production film is going on in a city college. There were rumors that Varun Dhawan was not keeping well and still chose to continue shooting for directed by debutant director Shashank Khaitan, and to add icing on the cake, Anupam Kher will be playing an important character in the film. Now, aren't you excited to know what the film is all about? Well, we definitely are, and we will keep the audience and fans updated about the latest gossip on the movie. If Humpty Sharma Ki Dulhan is a tribute to Dilwale Dulhaniya Le Jayenge, then we must say that the standards set by this film better be very high.
besides Priyanka Chopra, no established Bollywood actor will be performing at any New Year's event this year. Be it Kareena Kapoor Khan, Katrina Kaif, Bipasha Basu or Malaika Arora Khan, all the starlets have decided to stay away from New Year bashes. But the question is why? Is it a conscious step? Maybe, but we have also learned that these celebs are demanding big money. And that's one reason why most Bollywood biggies aren't doing any New Year gigs. While talking to a tabloid, a wedding planner said that several Bollywood stars have hiked their price up to 3 times their previous cost, and organizers just cannot afford that kind of budgets anymore. At the same time, reports are doing the rounds that Priyanka will rake in a whopping 6 crore rupees for a 7-minute performance in Chennai. Now, how did that happen? We think brand Priyanka has grown much bigger since the actor stepped into the world of music. So paying 6 crore rupees shouldn't be a problem to organizers if they are getting an international pop star on board, right? Shah Rukh Khan and Sonu Sood will be seen together in Farah Khan's forthcoming film Happy New Year, which also stars Deepika Padukone and Abhishek Bachchan in the lead. And though SRK and Sonu get along really well, we have learned that the former is quite jealous of the latter one. Is there some kind of animosity between the two which we aren't aware of? Not really. Interestingly, Shah Rukh thinks his HNY co-star pulls off grey shades very effortless, and that makes him go green with envy. At a recent event, the Dabang baddie said that when they were shooting for Happy New Year, Shah Rukh told him that he gets very jealous of him when he does negative roles, and SRK also wants to do an out-and-out negative role without any songs. Even we think Sonu does justice every time he plays a villain on screen, but we would love to see Gauri Khan's hubby to do the same on the big screen. After all, he did a fantastic job playing a baddie in Dar, so we would certainly like to see him walk down the same path. मेरे दुश्मन समझ रहे थे मैं अब कभी लौट के ना आऊंगा। एक गुमनामी का समुंदर है, उसमें ही जाके डूब जाऊंगा। फोटो बाद मारने बोला हाथ हो जा रहे मधुरिमा जी के लिए एक बार जोरदार तारीफ होता है। मैं इनकी हिम्मत की दाद देता हूँ कि इन्होंने वैलेंटाइन डे के मौके पर और ख़ासतौर से अपनी शादी की 12वीं सालगिरह के मौके पर मुझे यहाँ बुलाने की पब्लिक की हिम्मत की है, क्योंकि एक अमूमन किसी और किसी थर्ड पर्सन से विवाह के बारे में या प्यार मोहब्बत के बारे में पूछना आसान काम है, लेकिन द वेरी सेकेंड पर्सन इन योर लाइफ उससे पूछना और आंतरिक बातें पूछना, व्यक्तिगत बातें पूछना, संवेदनशील बातें पूछना, ये थोड़ा सा मुश्किल काम है। और मुझे पूरी उम्मीद है कि ये जो चुनौती उन्होंने अपने आप ऊपर ली है उस पर ये पूरी पूरी खड़ी उतरेगी। मैं बहुत नर्वस हूँ, शायद मैंने काफ़ी सारे इंटरव्यूज किए कुछ पल जिंदगी के लिए, पर आज मैं वाकई बहुत ही ज़्यादा नर्वस हूँ। आपने किसी और हमारे प्यार को किसी और चारों में डाल दिया। ऐसी कोई खास अहमियत नहीं है मेरे लिए, क्योंकि हम लोग उस कल्चर से बड़े नहीं हुए जहाँ पर वैलेंटाइंस डे पे डिपेंड करना पड़ता था कि मोहब्बत है या नहीं है। बहुत लेट मालूम पड़ा स्कूल में जाके कि वैलेंटाइंस डे नाम की कोई चीज़ होती है। ये चांस की बात है कि हमारी जो इंगेजमेंट हुई थी वो 14 फरवरी को हुई थी और 15 फरवरी को हमारी शादी हुई थी 2002 में।
उसके अलावा वैलेंटाइंस डे की कोई मेरे लिए खास महत्ता नहीं है। प्यार है तो है, वो किसी भी दिन है, और नहीं है तो फिर कभी भी नहीं है। हम लोग ने शुरू से ही कभी वो गिफ्ट का आदान प्रदान किया ही नहीं है। हमको ऐसा कुछ पता नहीं, कभी ऐसा कुछ कल्चर जैसे ही कह रहे हैं, हमने उस चीज़ में कभी वो इंटरेस्ट ही नहीं रखा कि किसने क्या गिफ्ट दिया। या हाँ, ज़रूर मैं रोज़ेस देना बहुत पसंद करती थी, तो मैं रोज़ेस देती थी, कभी कभी कार्ड्स भी देती थी, पर ऐसे कोई गिफ्ट्स के वैलेंटाइंस डे है तो गिफ्ट लेके चले गए, ऐसा कुछ कभी नहीं किया। भैया मोरे राखी के बंधन को ऐसे कुछ गाया था शायद, नहीं एक्चुअली मैंने कुछ नहीं गाया था। हमारी जो शादी हुई उसके पहले प्यार हुआ, उसके पहले दोस्ती हुई, एक बहुत ही ग्रेजुअल प्रोसेस थी। ओवरनाइट ऐसा नहीं हुआ कि प्रपोज कर दिया और अफेयर हो गया उसके बाद में। फिर एक आई वुड से अच्छी तरह वक्त लगा के हमने एक दूसरे समझा, जाना, समय बिताया और उसके बाद शादी की। तो कोई ओवरनाइट गाना गा के नहीं हुआ था, मैं तो गाना गाता ही रहता था, तो शायद मेरे कई गानों को सुन सुन के इनको मुझसे नज़दीकी अनुभव हुई होगी, लेकिन स्पेसिफिकली उनके लिए किसी कोई गाना नहीं गाया था। मैंने गाया था एक गाना, मतलब मुझे जो बहुत हाँ गाया था। हम एक बार जब फर्स्ट टाइम मैं बॉम्बे आई थी इनसे मिलने, तो हम लोग गेटवे ऑफ इंडिया में गए थे, तब इन्होंने गाया था। बड़े अच्छे लगते हैं कि नदिया ये गेटवे ऑफ इंडिया और तुम। इतने गाने हैं कि एक पर्टिकुलर गाना निकाल के कहना बहुत मुश्किल है, पर मुझे जो गाना इनका बहुत अच्छा लगता है वो एक एल्बम से है, वो है धन्य धन्य नारी जीवन। वो क्लासिकली माइल एक एल्बम है, उसका वो गाना जो है मुझे बहुत पसंद है, क्योंकि अरे फेमिनिस्ट गाना नहीं पूछ रहे, रोमांटिक गाना पूछ रहे, रोमांटिक गाना बता। मुझे वो गाना पसंद है। उस गाने में महिलाओं की इज्जत की बात होती है, वो तो ठीक है, वो अलग बात है, वो रोमांटिक गाना पूछ रही है, रोमांटिक गाना बताओ। रोमांटिक गाना कभी अलविदा ना कहना। एक चीज मैं कहना चाहूंगी, लोगों को हमेशा ये रहता है कि आपके हस्बैंड अगर सिंगर हो, म्यूजिक डायरेक्टर हो, राइटर हो, तो नॉन स्टॉप वो कुछ ऐसा करते रहेंगे कि अभी मैं गणेश शेखर की शादी में अमिताभ बच्चन जी की शादी में वो डायलॉग बोलते रहे, मतलब ऐसे बोलते रहेंगे ये क्या बात हुई, सिंगर को बोलते गाना गाते रहो, मतलब मिल्खा सिंह की शादी में भागते रहते हो घर पे अपनी बीवी को इम्प्रेस करने के लिए, बस मैं भाग रहा हूँ मेरी बीवी इम्प्रेस रहो मुझसे, ये थॉट ही रहोगे कि मतलब गाओ, अब गाओ, दुख में गाओ, सुख में गाओ, रोने में गाओ, हंसने गाओ। पर बहुत सारी ऐसी बातें हैं, मैं क्यों बताऊँ, आप सब लोगों को ये जानना, मतलब सबके दिमाग में ये है कि क्या मैं सिंगर थी, क्या मैं सोनू जी की फैन थी, ये सोनू जी आप लोगों को बताएंगे कि मैं कौन थी, शो पे बताएंगे। हाँ मतलब इनके बारे में कभी कभी लोग ऐसे कुछ अखबारों में ऐसे आया था कि ये मेरी फैन थी या मेरे पीछे प्रशंसक बनकर आई थी, गाने की शौकीन थी, ऐसा नहीं था। इनसे मेरी मुलाकात हुई थी 24 दिसंबर की रात 1995 को कलकत्ता में, उसके बाद में 27 दिसंबर को एक बार फिर से मुलाकात हुई, और तब हमारी ये मेरा इंटरव्यू लेने के लिए आई थी उस समय। तो उस समय इंटरव्यू लेते हुए मैंने इनको बंगाली गाना था, उसमें एक दिन बोलना था, मैंने एक दिन बोल दिया, तो ये बहुत हंसी, तो मैं दिल में समझ गया कि हंसी तो हंसी जी। मैं बहुत मेहनत करके आया हूँ, अभी मैंने काफ़ी ऑलरेडी मसाला खा लिया ताकि मेरा दिमाग तेज़ रहे, और मैंने प्याज भी खा ली है ताकि थोड़ा सा मेरे दिमाग में एकदम तेज़ तरह चीज़ें आएँ, और इनके लिए नर्वस किया जाए। हाँ, और मैं अच्छी तरीके से कोई बात नहीं इंटरव्यू ले रही है, इनको मैं थोड़ी कुछ डराने के लिए यहाँ पर आया हूँ। मेरी बीवी हैं और इनको पूरा हक बनता है, वैसे भी मुझसे सवाल काफ़ी पूछती हैं ज़िंदगी में, पिछले 12 सालों में हमने काफ़ी बार इनके सवालों को उत्तर दिया है, कभी कभी नहीं भी दिया है, तो एक बार अभी ऑफिशियली उत्तर देने की कोशिश करते हैं कि इनके प्रश्न क्या होते हैं, और उम्मीद है कि इनके हर प्रश्न का उत्तर मेरे पास सही हो, नहीं होगा तो फिर देखेंगे क्या होता है। एक्चुअली मेरा मानना है, ऐसा नहीं कि मैं किसी पर कुछ थोपता हूँ, मेरा मानना यह है कि शादी एक ऐसी रीति है, एक ऐसा रिवाज है जो लड़का लड़की के संबंधों को बदल देता है पूरा। एक ऐसा फर्नेस है, जैसे किसी फर्नेस में आप मैग्नीशियम डालोगे या आप एल्यूमिनियम डालोगे तो वो बदल जाएगा, वैसे ही शादी एक ऐसा फर्नेस है जिसमें एक लड़का लड़की शादी के जब बंधन में बंधते हैं
तो वो नहीं रहते जो वो शादी के पहले होते हैं, और लोग इसे माने या ना माने, लेकिन सबको पता है कि मैं जो बोल रहा हूँ सच बोल रहा हूँ। तो वो रोमांस जो शादी के पहले होता है वो वैसा रहता नहीं है। फिर इंसान के रिश्ते बन जाते हैं, जिम्मेदारियाँ हो जाती हैं, एक दूसरे के प्रति दायित्व हो जाता है, गिले शिकवे बढ़ भी जाते हैं क्योंकि इंसान एक दूसरे को माइक्रोस्कोपिक आई से देखता है, स्क्रूटनी करता है। जो चीज़ें उसको पहले पसंद आती हैं वही चीज़ें बाद में उसको लगता है कि ओवर हो गया, थोड़ा सा ज़्यादा हो गया। तो ये दोनों ही पक्षों में होता रहता है। सो रोमांस को जिंदा रखने के लिए मेरे ख्याल से अपने आप ही कुछ चीज़ें होती रहती है। जैसे हमारा जो बेटा हुआ है निवान, हमारे जीवन की सबसे खूबसूरत रचना वो है, हमारी सबसे बेहतरीन जिसे कहते हैं कि हमारी क्रिएशन, हमारी हमारा एक्सपीरियंस, हमारा उपलब्धि, हमारी उपलब्धि सबसे बड़ी निवान है। तो वो हमें सबसे ज़्यादा प्रिय है, उसकी वजह से हम और भी बंध जाते हैं, प्यार के बंधन में कह लीजिए या फिर दायित्व के बंधन में बंध जाते हैं। सो रोमांस उससे और कंट्रोल तक है। वैसे तो ये वो प्लेटफॉर्म नहीं जहाँ इसकी बात की जाए, लेकिन मेरे ख्याल से आप देख ही रहे होंगे इसमें पूरी संगीत की फ्रेटर्निटी एक साथ ही है। ऐसा आपने देखा ही होगा, ऐसा कभी एक आध पहले हुआ नहीं है। और हम सभी एक साथ इसलिए हैं क्योंकि हम सभी कानून का पालन करना चाहते हैं। इसीलिए अगर हम कानून को तोड़ने की कोशिश कर रहे होते तो शायद सब साथ में नहीं होते, इसलिए कोई बात नहीं। Most special moment was, I think, when Nivan was gone. Of course. उससे special तो I don't think किसी भी husband, wife या parents के लिए कभी उससे special कुछ नहीं हो सकता। जब आपका बच्चा पैदा हो, आप उसको दो इंसान जिन्होंने ज़िंदगी भर साथ एक relationship को सब ऊपर नीचे अच्छे बुरे वक्त से गुजर के एक उस moment में वो जो एहसास है वो कभी दोबारा जिया नहीं जाता जब तक आपका दूसरा बच्चा ना आए। वो एक अलग फीलिंग है, दैट्स द मोस्ट स्पेशल मोमेंट। एक्चुअली मैं ही लास्ट दो सालों में बहुत ज़्यादा फंसा रहा हूँ और अपने कामों में इतना व्यस्त रहा हूँ, ट्रैवलिंग भी मेरी बहुत ज़्यादा रही है। इनफैक्ट मैं बहुत दिनों बाद आज सोया हूँ, मतलब दो दिन से सोया हूँ, तो आपको मेरी शक्ल में नींद लग रही होगी, मैं सोया हूँ कम से कम। तो उसके पहले मैं सोया नहीं था बहुत टाइम से, ये मुझे उठा के लाई एक्चुअली, मैं सो रहा था, मैं भूल गया था कि आज इंटरव्यू है। तो आई थिंक थोड़ा सा स्पेस मिल जाएगी मुझे तो मैं इसमें काम कर पाऊंगा। धन्यवाद, थैंक यू।
Commonwealth Publishers, New Delhi. A round of applause. The book is being released by you guys, Yo-Yo Honey Singh and Dr. K. M. Vasudeva Pillaiyar. Sir, friends, we need a louder round of applause. This is the moment we have all been waiting for. Friends, we need no introduction to the author, Dr. Vip. She's an MA in English, and she's currently pursuing her PhD in the Shadid Thakur and my younger brother Siddharth Thakur, your family and ये सब यहीं इसी यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स हैं और मुझे बहुत अच्छा लग रहा है आप सबसे मिलकर. और कुछ सालों पहले देखा जाता था कि हिंदुस्तान से बच्चे पढ़ते बाहर जाते थे, इंडिया से बाहर जाते, और क्या सही है. तो मुझे लगता है एक बार ही कोई ना कोई गलती जरूर करनी चाहिए, उससे ही इंसान सीखता है. हाँ, ये मैंने देखा. मैं अपने कई दोस्तों को बोलता भाई ये मत कर, तो वो मानते नहीं. जब तक वो अभी ये दौर ऐसा है, मुझे लगता है कि आप किसी को भी जो चीज़ करने के लिए मना करेंगे वो सबसे ज़्यादा करी जाएगी. तो बाकी यही है, बेस्ट विशेज आप सबके लिए. आप जब तक आपकी यहाँ पे पढ़ाई है और जब तक चल रही है, तो मुझे ये कह रहा है आप लोगों से कि ये लाइफ अभी बहुत आसान है. ये आपका बेस्ट मोमेंट है आपकी लाइफ का, और आपको सब कुछ मिल रहा है अभी, पढ़ने को मिल रहा है और खाने पीने को मिल रहा है और मस्ती मिल रही है और यार दोस्त मिल रहे हैं. लेकिन जब ये स्टेप बाहर जाएगा दुनिया में, तो वहाँ पे जस्ट बी केयरफुल और बहुत सोच समझ के ही सब कुछ करना. यहाँ पे जो गलतियाँ करनी है कर लो, क्योंकि बाहर अगर कोई गलती होती है तो उसका कोई मौका नहीं मिलता सुधारने का. और जो दुनिया है वो बहुत आजकल बड़ी मुश्किल है आपके लिए, बहुत मुश्किलें खड़ी कर देगी. तो पढ़ाई है जो आपकी, वो आपको यही सिखाएगी. मुझे ऐसा लगता है कि मैं इतना ज़्यादा पढ़ा तो नहीं हूँ, लेकिन आपको मुझे लगता है कि यही सिखाएगी कि हाँ, उन सारी प्रॉब्लम से कैसे लड़ना है और आगे कैसे बढ़ना है ज़िंदगी में. लेकिन मुझे ऐसा पता नहीं क्यों लगता है कि प्रैक्टिकल इन्फॉर्मेशन और प्रैक्टिकल नॉलेज और प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस लाइफ में बहुत ज़रूरी है. राम राम मंडली. नो सर, अच्छा लग रहा भाई. और डॉक्टर विवेक सर हैं जिन्होंने सेलिब्रिटीज़ के ऊपर किताब लिखी है और कॉमर्स के ऊपर किताब लिखी है. तो मैं वही बच्चों से बात कर रहा था, उनको जनरल मैसेज दे रहा था कि सेलिब्रिटी फॉर मी द पीपल टू सेलिब्रेट द लाइफ एवरी डे. सो अगर हम अपने आप को, सब लोग अपने आप को सेलिब्रिटी समझें, तो मुझे लगता है बहुत अच्छी रहती है लाइफ खुद जीनी.
मैं तो शुरू से अपने आप को सेलिब्रिटी समझता रहा, खुद अपनी ज़िंदगी रोज़ बहुत मस्ती से जीता हूँ, आज भी और पहले भी जीता रहा। तो वही सब बच्चों से बातें कर रहा था। सही है, माइकल जैक्सन तो बहुत बड़े लेजेंड थे, मैं अभी बहुत छोटा सा आर्टिस्ट हूँ हिंदुस्तान से, मेरे टारगेट बहुत बड़े हैं, सपने बहुत बड़े हैं। तो जब ये पहले मैं बड़े बड़े सपने देखता रहा तब भी लोग कहते रहे ये पागल है, आज भी बड़े बड़े सपने देखता तब भी लोग कहते हैं ये पागल है, ज़्यादा उड़ रहा है, जो भी है। तो मुझे पता है कि मेरे को क्या करना है, मैं लगा हुआ भाई। नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, मैं पहली बार बॉलीवुड में बहुत लिमिटेड लोगों को ही गाने देता हूँ, और क्योंकि मैं प्लेबैक आर्टिस्ट नहीं हूँ, और क्योंकि मैं खुद लिखता हूँ, खुद म्यूज़िक करता हूँ ज़्यादातर। मैं बाकी म्यूज़िक डायरेक्टर्स और कंपोजर्स और राइटर्स के लिए भी गाता हूँ, ऐसा नहीं है, लेकिन बहुत लिमिटेड, मेरी गानों को लेकर बहुत लिमिटेड चॉइस है, मुझे बहुत ज़्यादा काम नहीं करना, बहुत लिमिटेड, बहुत अच्छा काम करना। तो वो लोग मुझे कहते हैं कि हमें आपको वीडियो में लेना है, मैं तो किसी को भी नहीं कहता हूँ भाई। न्यूयॉर्क में भाई मुझे टाइम नहीं लगा, जो न्यूयॉर्क में आपने सवाल पहले भी पूछा था, न्यूयॉर्क में जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, मैं इन जनरल न्यूयॉर्क में था, तो वहाँ पे जिस दिन ब्लू आइज लॉन्च हुआ तो इन जनरल वहाँ पे सारा मीडिया आ गया और उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करी थी, और मुझे प्रेस कॉन्फ्रेंस करने का वक्त मिला। मुझे लगता है मुझे प्रेस कॉन्फ्रेंस करने की ज़्यादा जरूरत नहीं पड़ती है, आप लोग सब मेरी फैमिली हो, आप लोगों को आप अपने आप ही प्रमोट कर देते हो मुझे सब कुछ। अभी फर्स्ट टाइम ही हुआ है किसी कॉलेज में आया, मैंने परफॉर्मेंसेज बहुत सारे कॉलेज में करी हैं, तो जहाँ परफॉर्म करता हूँ वहाँ लोग ऑनर कर देते हैं, लेकिन स्पेशली एक जो किताब थी सेलिब्रिटीज़ के ऊपर और एज ए यूथ आइकन जो ये सब समझते हैं और एक अच्छी बात समझते हैं, तो उसके लिए मुझे फर्स्ट टाइम बुलाया। नहीं, ऐसा नहीं है किसी की तरह कुछ भी बनो, जिसका जो मन है वो बने पहली बार। और इंजीनियर डॉक्टर तो यार कई सालों से बनी रहे हैं, और आजकल देखिए आपके कितने प्रोफेशनल सेक्टर्स खुल गए हैं बच्चों के लिए, कितना कुछ बच्चे बन रहे हैं आजकल, तो जिसको जो बनना है वो बने यार। नहीं देखो, उनको उनको मिलेगा तो उनको भी सुनाने चले जाऊँगा मैं, और मेरा बेसिक मकसद है यार आप लोग ये बच्चे सारे जिनके लिए मैं गाने गाता हूँ, 100 करोड़ जनता हिंदुस्तान की, पहले मैं इनको तो खुश कर लूँ। तो वो जो जितने भी लेजेंड्स हैं वो तो ऑलरेडी बिजी हैं, ऑलरेडी मसरूफ़ है चीज़ों में, तो उन तक पहुँचना मेरे लिए बहुत मुश्किल है अभी। तो मेरा मेन मकसद बड़ा सॉर्टेड रहता है, मैं अपनी ऑडियंस के लिए गाने बनाता हूँ, उन्हीं के लिए बनाता हूँ। भाई मैं सोता ही सुबह 7 बजे हूँ। मैं सारी रात काम करता हूँ, मुझे कम तकरीबन 5 साल हो गए हैं रात को सोए हुए, मैं रात को सो नहीं सकता हूँ और दिन में सोता हूँ आराम से, सुबह 6 बजे तक काम करता हूँ। अमिताभ जी के लिए मैं रैप लिख रहा हूँ और डेफिनेटली हम जल्दी शूट करने वाले हैं गाना, तो मैंने इनफैक्ट गाना लिख लिया कल सुबह, लिखा मैंने, मैं दिल्ली में था कल, तो कल सुबह मैंने गाना लिखा और सुबह की 7 बजे मैं पैकअप किया स्टूडियो से 7:30 बजे, और सुबह 11 बजे की फ्लाइट पकड़ के आपके सामने हाजिर। वो अभी सुना नहीं पाऊंगा ना, वो तो कंपनी का गाना है, गरीब आदमी कलाकार। सलमान खान का मैं भाई के लिए भी लिख रहा हूँ, अगर कुछ लिखा जाएगा तो वो भी दे दूंगा। मुझे ऐसा लग रहा है सॉफ्टी खिला रहे मुझे, लालच लालच देखिए आपको। थैंक यू सो मच, थैंक यू वेरी मच।